यहाँ रोड ब्लॉक हुआ। ये देखो बहुत सारे गाड़ी है यहाँ, कार और जमजमा गाड़ी हो गया। और उस तरह भी फ्लड होने के वजह हम चल नहीं पाया। हम तो पार करके आया, फिर भी हमारा बाइक भी पूरा अजीब से नष्ट हो गया। ये देखो बहुत सारे लोग यहाँ। ये देखो एम्बुलेंस कैसे पार करके आया, बहुत मुश्किल से आया वो। और ओवरटेक भी हो गया यहाँ। ये देखो बुरी तरह गाड़ी क्रॉस। एम्बुलेंस इमरजेंसी उस तरफ गाड़ी कैसे पार करके। ये देखो ONGC के ऑयल टैंक इधर गैस सिलेंडर लॉरी वाले वो भी चलने वाले हैं। ये देखो बहुत सारे यहाँ लोग भी है और भीड़ हुआ वो लोग। देखो गाइस अब बाइक उसको खेलना होगा। ये देखो इस तरफ बहुत सारे लोग, उस तरह कारण फुटी भी टूट गया, इतना टूट गया कारण फुटी। ये देखो ये देखो बस बाइक को मैकेनिक में लेके आया। हम तो रास्ता में पानी के अंदर में बच्चा आने कोशिश करने के बाद ये पेशेंट न्यूट्रल दिया करते हैं। तो खत्म हो गया ना इंजन, अभी ठीक करूँगा, ठीक करके हम चले जाएंगे। ये देखो गाइस पेशेंट पूरा ख़राब हो गया। मैकेनिक अभी बाइक को खोल रहा हूँ, वो अभी ठीक करूँगा उसको। उस पेशेंट ख़राब होने की वजह हम चल नहीं पाया। क्या करें गाइस इस हाल में। ये है मैकेनिक।